हाय फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम सब सीखेंगे कि टीवी से स्पार्क क्यों होता है और टीवी से जब स्पार्क होती है तो इसे कैसे ठीक किया जाए। तो चलिए दोस्तों, बहुत ही अच्छी तरीके आज सिखाएंगे जिसकी वजह से आप टीवी को जो स्पार्क हो रही है इस तरह की प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपके भी टीवी से आ रही है तो टीवी को बंद रखें, ज़्यादा देरों तक इसको चालू ना रखें। चालू रखने से हो सकता है कहीं आईसी भी ख़राब हो सकती है, पिक्चर ट्यूब भी ब्लास्ट कर सकती है। ठीक है, तो टीवी पर हमारी स्क्रीन पर लाइट आ रही है लेकिन तेज़ दरार वाली आवाज़ आ रही है और इस पर स्पार्क हो रही है। देखिए आपको हम दिखाते हैं, जैसे हम बंद करते हैं और फिर हम दोबारा टीवी को स्टार्ट करते हैं तो देखिए यहाँ किस तरह से चिंगारी हमें देखने को मिलता है। ठीक है, तो अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपकी भी टीवी से आ रही है तो कैसे ठीक किया जाए। तो चलिए हम सबसे पहले टीवी को बंद कर देते हैं और आपको हम दिखाते हैं इस तरह की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए। ठीक है, सबसे पहले आपको कैप को जो है खोल लेना है। यहाँ से जो पिक्चर ट्यूब पर हमारी कैप लगी हुई है, इस कैप को हमें बाहर निकालना है। तो चलिए बाहर निकालते हैं और फिर आपको हम दिखाते हैं इसमें हम कैसे इसको हम ठीक करेंगे। ठीक है, तो देखिए जब कैप हम निकालेंगे उसके बाद हम इसकी सॉल्यूशन जो है आपको हम दिखाएंगे किस तरह से हमें इसे ठीक करना है। तो टीवी को जो है बंद करके हम टीवी की कैप को हम पहले खोलेंगे। ठीक है, यहाँ से हम अर्थ पर लगाकर एक प्रोप हम पहले इसको उखाड़ेंगे। ठीक है, तो यहाँ देखिए करंट भी आ सकती है। इसका जो करंट होता है इस करंट को आप रिमूव कर लीजिएगा। तो देखिए टीवी पर जब भी हमारी स्पार्क आती है इसका छोटा छोटा कुछ न कुछ कारण होता है। सबसे पहला कारण जो देखिए इसमें पानी लगा हुआ है, देखिए ध्यानपूर्वक देख लीजिए, और इस पिक्चर ट्यूब पर भी देख सकते हैं पानी लगा हुआ है। ठीक है, तो इसे साफ़ करना है सबसे पहले। ठीक है, इसको साफ़ करते हैं चलिए, और उसके बाद दिखाते हैं इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, पहले हम साफ़ करते हैं। तो हमें इस तरह से कपड़ा ले लेना है और कपड़ा की मदद से इसको साफ़ करना है पहले। ठीक है, तो अंदर की ओर जो गंदगी है उसे भी साफ़ कर देना है ना। तो इस तरह से हम यहाँ भी हम इसको निकाल देंगे। ठीक है, देखिए इस तरह से हम साफ़ कर चुके हैं। और ये जो देखिए ये जो जंग लगा हुआ है इसे हमें चेंज कर देना है। इस कैप को हम खोल के बाहर निकाल देना है और इसकी जगह हमें नया कैप लगा देना, ताकि इसका जो रबड़ होता है ये ढीला पड़ गया। देखिए ये ढीला हो गया है। ठीक है, तो यह हमें हार्ड रबड़ लगा देना है। ठीक है, तो इसको हम खोलते हैं और खोल के हम चलिए इसको हम रेडी करते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए हम कैप को जो है, इस कैप हमारी ढीला हो चुकी थी जिसकी वजह से इस कैप को हम रिमूव कर दिए और इसकी जगह हम एक नया कैप लगाएं। और इसमें हम देखिए ये स्पिन को हम सोल्ड करेंगे और इस पर हम सेट करेंगे। और यहाँ जो हमारे रेड कलर की जो गोंद दिख रही है इसको हम फिर से दोबारा हम इसमें लगाएंगे। ठीक है, ये है। ठीक है, इसको हम लगाएंगे। तो देखिए स्पार गार्ड को हम जो है चारों तरफ से हम लगा करके और इस कैप को हम अच्छी तरह से टाइट करके हम लगा देंगे। ठीक है, अब इसको हम कुछ देर के लिए देखिए हम सूखने देंगे। ठीक, सूखने के बाद हम टीवी को स्टार्ट करेंगे। थोड़ी सी भी हमें करंट देखने को नहीं मिलेगा। जो चिंगारी निकल रही थी इस एसटी के साइड में, ये किनारे किनारे कैप के साइड, ये हमारी बंद हो जाएगी। ठीक है, थोड़ी देर सूखने के बाद हम टीवी को स्टार्ट किए हैं। देखिए टीवी फिलामेंट हमारी जल रही है टीवी स्क्रीन पर। चलिए अब दिखाते हैं। तो ये देखिए टीवी हमारी स्क्रीन पर पिक्चर आ चुकी है और कोई भी किसी प्रकार की भी स्पार्किंग नहीं हो रही है। देख सकते हैं यहाँ हम छू रहे हैं हाथों से, देख सकते हैं कुछ भी करंट नहीं। ठीक है, तो ये इस तरह से जो दोस्तों आपकी भी स्पार्किंग अगर हो रही है टीवी से तो आँख मूंद करके कैप को चेंज कर दीजिएगा और इसमें हम स्पार्क गार्ड लगा दीजिएगा, 100% ठीक हो जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को भी एक लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे नए टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।